ये कुतिया यहाँ पर रो रही थी क्योंकि इसका बच्चा एक्सीडेंट के कारण मरने की हालत में यहाँ पर पड़ा था। ये कुतिया पहले तो उन्हें सूंघती है, फिर उसको भरोसा हो जाता है कि वो लोग उसके बच्चे को बचा लेंगे। फिर जब ये भले लोग इस कुतिया के बच्चे को अपने हाथ में लेने की कोशिश करते हैं तो बच्चे के रोने की वजह से इसकी माँ भी इसके साथ रोने लग जाती है। इस पपी के दोनों बाहों पर बड़े घाव हो रखे थे जिसकी वजह से शायद ये चल नहीं पाएगा, लेकिन फिर भी ये भले लोग इसकी केयर करते हैं और इसको ढेर सारे प्यार के साथ साथ इसको खाना भी खिलाते हैं। और कुछ दिनों का ख्याल रखने के बाद आज ये पपी कैसा है आप देख लीजिए। ये पपी आराम से चल फिर रहा है और सबसे ऐसे मिल रहा है जैसे कि यही इनकी फैमिली हो। और फिर दिन आता है इस बच्चे को अपनी माँ से मिलाने का। ये कुतिया अपने बच्चे को देख के बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और बचाने वाले को इस तरह से देखती है जैसे कि उसको शुक्रिया कह रही है। दोस्तों इस वीडियो से आपको क्या सीखने को मिला कमेंट करके बताना।